दोस्तों, इस तरह का नोटिफिकेशन आपके पास अगर आता है फेसबुक से तरफ से, तो इसका मतलब आप क्या समझते हो कि जानते हो? इसका मतलब ये होता है दोस्तों, जब इसमें क्लिक करोगी, आपके पास एक दूसरा वीडियो आ जाता है, ठीक है? जब दूसरे वीडियो आता है, वो आपको देखने के लिए दिखाता है फेसबुक। इसीलिए क्योंकि आप लोग इस तरह का वीडियो और इस तरह का एडिट करके आप लोग पोस्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा आपका रीच बढ़ेगा। ये फेसबुक खुद बोलता है, ठीक है? अगर इस तरह का नोटिफिकेशन आता है, तो आप क्लिक करके पूरा वीडियो चेक कर सकते हो, किस तरह से आप एडिटिंग और वीडियो शूट कर सकते हो। ओके, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए फॉलो, लाइक, शेयर जरूर कीजिए। थैंक यू।